अरे हटा। मुंबई पे राज करता हूँ मैं, मुंबई पे। अरे अपने जीवन में बना हूं मैं, किसी मिनिस्टर ने नहीं बनाया मेरे को। अरे सिर्फ पुलिस स्टेशन जाता हूँ ना तो सलाम ठोकते तेरे सामने खड़े होके। ये समझाना इसको, समझाना। अरे हटा। मुंबई पे राज करता हूँ मैं, मुंबई में। अरे अपने जीवन में बना हूं मैं, किसी मिनिस्टर ने नहीं बनाया मेरे को। अरे सिर्फ पुलिस स्टेशन जाता हूँ ना तो सलाम ठोकते तेरे सामने खड़े होके। ये समझाना इसको, समझाना। अरे माँ, कि मुंबई में कोई पुलिस वाला नहीं है नजर उठा के अपन के साथ बात कर सके। मुंबई में राज करता हूँ, राज। क्या? अरे पकड़ने की बात छोड़, अपन को कोई टच भी नहीं कर सकता, समझी? ये देख, ये देख, असली असली। हे बाबा, पचास तुला कितना? 50 तुला। हे बाबा, ये देख ना, ये बुड्ढी की आंखें घूम गई।